मैथ दी प्रैक्टिस शीट नंबर 9 कर रही हूं। इस प्रैक्टिस शीट में जब आप की सीखेंगे एक्सप्रेशंस, न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस से अरिथमेटिकल इक्वेशन को सॉल्व करना सीखना है। दूसरी गल कोएफिशिएंट्स ना डील करना सीखना है। की मतलब ना देखो आ अरिथमेटिकल इक्वेशन, अरिथमेटिकल का मतलब होता है प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड। ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਾਤ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਡਿਵਾਈਡ ਹੈ ਨਾ, ਕਿੰਨਾ ਦੇ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਡਿਵਾਈਡ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆ, ਪੁਆਇੰਟ ਵਾਲੇ ਡੈਸੀਮਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਡਿਵਾਈਡ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਆ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅਲਜੈਬਰਾਇਕ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੂੰ ਅਰਿਥਮੈਟਿਕਲ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ। ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ? ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਵਾਲੀ ਰਕਮਾਂ ਦਾ ਜੋੜ ਘਟਾਓ ਗੁਣਾ ਭਾਗ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ, ਆ ਕੀ ਲਿਖਿਆ 0.52 ਪਲੱਸ 1.2 ਮਾਈਨਸ 0.4 ਪਲੱਸ ਗੁਣਾ 3.5 ਡਿਵਾਈਡ 7 ਬਰਾਬਰ ਆ। ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਗੋਡਮਾਸ ਸੁਣਿਆ ਰੂਲ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਦੇ ਇਸ ਰੂਲ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਈਨ ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰੀਦਾ। ਬੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਬ੍ਰੈਕਟ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਰਕਮ ਆ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜੀ ਹੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬ੍ਰੈਕਟ। ਓ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਫ, ਯਾ ਡੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਡਿਵਾਈਡ, ਐਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਮਲਟੀਪਲਾਈ, ਏ ਦਾ ਮਤਲਬ ਐਡ, ਪਲੱਸ ਐਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਬਟ੍ਰੈਕਟ, ਮਾਈਨਸ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਸਾਈਨਸ ਚੋਂ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਾਈਨ ਹੈ, ਪਲੱਸ ਹੈ, ਮਾਈਨਸ ਹੈ, ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੈ ਤੇ ਡਿਵਾਈਡ। ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਚੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਡਿਵਾਈਡ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਹੜਾ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਮਲਟੀਪਲਾਈ, ਫਿਰ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਓ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰ ਲਓ, ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ। ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ? ਚਲੋ ਹੁਣ ਡਿਵਾਈਡ ਆ ਰਕਮ ਹੈ, ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨ ਲਈ 3.5 ਅੱਗੇ ਹੈ, ਪਿੱਛੇ ਕਿਹੜੇ ਟੇਬਲ ਤੇ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨਾ, 7। ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਰਕਮ ਉਵੇਂ ਲਿਖ ਲੱਗੀ ਹੈ, 0.52 ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ, 52 ਪਲੱਸ 1.3 ਮਾਈਨਸ 0.4। ਇਹ ਰਕਮ ਨਹੀਂ ਲਿਖੂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ 7 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਾਂ, 7 ਦੇ ਭਾੜੇ ਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ 7 ਦੇ ਭਾੜੇ ਤੇ ਇਕੱਲਾ 3 ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਆ 0.5 ਨਾਲ ਲੈਣਾ ਪਊਗਾ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਲਾ, ਹੁਣ 7 ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਛੱਡਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀ ਰਕਮ ਬਣ ਗਈ, ਤੇ 7 ਦੇ ਭਾੜੇ ਤੇ ਪੈਂਦੀ ਕਿੰਨੀ, ਮਤਲਬ 5 ਦੇ ਜਾਂਦਾ, ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਇਹਦਾ, 0.5। ਪਰ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਿਹੜਾ ਲਾਵਾਂਗੇ, 0.4 ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਿਹੜਾ ਸੀ, ਮਲਟੀਪਲਾਈ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਲਾ ਕੇ ਆ ਜਵਾਬ ਲਿਖਾਂਗੇ, 0.5। ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਕਿ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਤਾਂ ਕੀ ਲਾ ਲਓ, 0, ਤਾਂ ਕਿ ਭੁਲੇਖਾ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਹੜਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਮਲਟੀਪਲਾਈ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਰਕਮ ਉਵੇਂ ਮਾਈਨਸ ਆ ਉਵੇਂ ਲਾ ਤਾਂ, 0.4 ਨੂੰ 0.5 ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਮਝੋ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਸਮਝੋ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਰਕਮ ਕੀ ਰਹਿ ਗਈ, 4 ਤੇ 5, 4 ਨੂੰ 5 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕੀਤਾ ਜਵਾਬ 20। ਹੁਣ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਰਜ ਕਿੰਨੇ ਨੰਬਰ ਸੀ, 3, 1, ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਰਫ 1 ਨੰਬਰ ਲਿਖਿਆ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੰਨੇ ਨੰਬਰ ਲਿਖੇ ਹੈ, ਤਾਂ ਟੋਟਲ 3 ਨੰਬਰ ਹੋ ਗਏ, ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਪਿੱਛੋਂ 2 ਨੰਬਰ ਛੱਡ ਗਏ ਪੁਆਇੰਟ ਨਾਲ, ਯਾਨੀ ਕਿ 0 ਤੇ 2 ਛੱਡ ਕੇ ਕਿੰਨਾ ਜਵਾਬ ਆ ਗਿਆ, 0.20। ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੀ ਲਾਵਾਂ, 0, ਤਾਂ 0.0। ਹੁਣ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਲੱਸ ਕਰ ਲਈਏ, 0.52 ਚ 0.52 ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਜੋੜਨਾ, 1.3 ਕਿਵੇਂ ਜੋੜਾਂਗੇ, ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਸੀ ਚ ਲਿਖਣਾ, ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੈ,
जेडी जगह खाली रहेगी उत्थे लिख लो जीरो। हुण इहनू जोड़ कर देना, इको जे निशान है, दो च जीरो जुड़े दो, पंज दे तीन अठ, अठ पॉइंट पॉइंट की जगह ते एक ते जीरो ते एक एक थ्री ता जवाब आ गया 1.82। इहदे विचों जी किन्ना घटाना है 0.2 जी आ घटाने है। हुण इत्थे जीरो पॉइंट की जगह ते पॉइंट, पॉइंट तो बाद की है टू, उस तो बाद की है जीरो माइनस सात, दो चो जीरो घटाए दो, अठा चो दो घटाए छे, पॉइंट की जगह ते पॉइंट, एक चो जीरो घटाए ता जवाब किन्ना आ गया 1.62। ता देखो केड़ी ऑप्शन है मेरी चौथी, समझ लांगी दूजा सवाल मैच दा कॉल। उन्होंने दसिया है कि उन्होंने कहा कि ए दा जवाब तीन नंबर है, इत्थे बी दा जवाब एक है, सी दा जवाब चार, डी दा जवाब दो, ते आपां इत्थे सॉल्व कर दी ठीक है, एदां दा ही है। हुण दसो इहदे च पहला केड़े नंबर सॉल्व करिए, प्लस कर दो, प्लस किनू किनू करना है, वर्ग नूं किनू किनू इत्थे प्लस करना है, मणि 12 नूं ते 3 नूं कर किन्ना वड्डा 15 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
अगे हूं अठ नार की करना है कि दो चार दे पारे ते अठ दो करते दो बार की माइनस एक का कि जवाब आया ता ए आ गया आ रहा सी ऑप्शन तो जेडी बच गई की होगी जी ते हूं अपने को जानी ए दा जवाब तीन आता है दूजा बी दा वन ठीक है हूं सी दा अपना केड़ा जवाब है दो वो आवे सी आर के ऑप्शन समझ लग गई हूं देखो एस्टिमेट लाना एक जमात विच कुड़ियां दी संख्या मुंडियां दी संख्या दा तीन गुणा केड़ा दित्ते विच केड़ा विकल्प जमात विच विद्यार्थियों दी कुल संख्या नहीं हो सकती ता मान लो कहंदा एक जमात विच कुड़ियां दी संख्या मुंडियां दी संख्या दा किन्ने गुणा क्या मुंडियां दी संख्या दा किन्ने गुणा ठीक है हुण मान लो मुंडियां दी संख्या 5 है ता कुड़ियां दी किन्नी होगी 15 जे मुंडिया की संख्या में 10 कही है तो कुड़िया की संख्या आप मुंडिया कुड़िया की जोड़ ली मान लो कुड़िया की 30 होगी तो मुंडिया की 10 जवाब कि कहना इन्हों विचों केड़ी रकम नहीं हो सकती इस हिसाब न दसो केड़ी नहीं हो सकती तुक्का लाओ तुक्का लाओ चौथी चौथी देखो चौथी किसे नु भी गुना करन ते क्या ही आऊगा नहीं अपने कोल मुंडे जे तीन है ता कुड़ियां हुंदियां तीन गुण है ना ता फिर टोटल किन्ने हिस्से हो गए चार तीन हिस्से कुड़िया ने एक हिस्से मुंडे ता टोटल चार हिस्से हो गए है ना यानी कि चार नाल हुन चार नु किन्ना गुणा करन ते 24 आऊगा 6 नाल यानी कि मुंडे जेड़े किन्नी है 6 ते कुड़िया 6 दी आ 18 ते 18 ते 6 जोड़े 24 ते टोटल उस क्लास किन्ने बच्चे है 24 यानी कि जब चार नाल गुणा करके देखो जेड़ी रकम चार दे भाड़े ते नहीं जांदी ओही संख्या गुणा चार दे भाड़े ते जांदी है हां चार दे भाड़े जांदी है ये चार दे भाड़े जांदी है नहीं ता मेरे के कुड़ियां ते मुंडियां नाल टोटल जोड़ नहीं समीकरण एक चल समीकरण
इक चल वन वेरिएबल का मतलब की है, एक अंग्रेजी अक्षर इंग्लिश वेरिएबल कितना होना चाहिए हूं कही रकम कला एक ही अंग्रेजी अक्षर दसो निशान बदल जूगा जी निशान बदलूगा अस्सी ओवे माइनस छब्बीस हूं अस्सी चो छब्बी की करने भार किन्ना होगा की करेंगे सताई
करांगे साइड छब्बी करोगे साइड छब्बी जोड़े कितना बनेगा मतलब जो इक्वेशन दिखाई चार कहता सोल्व करो सोल्व करके जिंदा आंसर पूरा नंबर नहीं आऊगा वो इसका जवाब हो इंटीजर मतलब पूरा नंबर आना चाहिए मतलब कि एक्स बराबर जो पांच आ गया तो इंटीजर है क्या आप लभना की है कि इंटीजर नॉट तो इसका मतलब चार बारी बारी से सोल्व करांगे जे जिंदा जवाब बटिया जाऊगा वो अपना ऑप्शन होगी ठीक है अच्छा हुण मैनूं दसो एदां दी रकमां सॉल्व किवें करी दी आपां किन्नी वार कर दी वेरी गुड गुरनूर इंग्लिश वेरिएबल एक पासे बाकी सारियां रकमां एक पासे क्या की करो गुरनूर ले चलो हुण आपां पहले तो शुरू करन लगे जिथे लागे आपां नूं अपना मिल गया आंसर खतम तीन एक्स इंग्लिश वेरिएबल वाली रकम एक्स है अब माइनस से नंबर है ये जाऊगा दूसरे पास से हुन रोहित जलो तीन नु दूसरे पास से लेके जाऊंगी तो की बदलूंगी निशान तो अब माइनस 12 हो गई इनका साइन है बोलना नहीं हुन एक हम 10 तीन का साइन केड़ा पांच का प्लस अच्छा खुशप्रीत देनु की करेंगे माइनस के प्लस माइनस की नौ बार माइनस नौ बारह जो तीन घटाए नौ वड्डी रकम का निशान अच्छा पुष्पिंदर तीन कितने जाऊंगा थल्ले बेटा थल्ले थल्ले अच्छा तीन दे पाड़े दे रहमत नौ जांदा दस किन्ने नंबर ते आंदा तीन ते हुण इत्थे एक्स दा जवाब तीन आ गया तां आ इहदा जवाब हैगा नहीं नहीं क्योंकि इहदा पूरा नंबर आ गया ऑप्शन गलत हो दूसरा करने माइनस पांच यू हूं यू इधर भी पिया इन इधर लेके आऊंगी तो की बदलोगी हूं इधर के कोई नंबर नहीं लिखा था दूसरे पास नंबर लिखने हैं माइनस तेरा पहले ही दूसरे पास है आहा तीन दूसरे पास जाओगा एक बड़ा साइन बन जाऊंगा माइनस हूं गुरकीत ने बेटा इधर की जवाब बन चुका निशान माइनस अच्छा रोहिंदर इंदा जवाब क्या होगा चार हो गई माइनस चार यू हूं माइनस चार कितने जाऊगा हाँ भी कटे गए चार के भाड़े तो सोलह कटे हूं ये भी पूरा नंबर आ गया तो ये भी ऑप्शन हूं तीसरी ऑप्शन दे फोर वाई सात वाई इधर लेके तो की बदलूंगी चार वाई उ माइनस सात वाई माइनस ग्यारह आ सात तो दूजे पास गया चल आप कि आया माइनस तीन वाई माइनस चार माइनस तीन थले गया माइनस माइनस कटे गए चार बटे तीन चार तीन किसी भाड़े से जाते हैं इतने जवाब बटिया वाला आ गया अपना समझ लग गई